हेलो गाइस, वेलकम टू योर ऑनलाइन ट्यूटोरियल मेडिकल एजुकेशन अब। सो गाइस, आज मैं बात करने वाला हूँ सोलविन कोल्ड एएफ ड्रॉप के बारे में, जो कि बच्चों के लिए। गाइस, सोलविन कोल्ड जो ड्रॉप है, यानी जो इसका ब्रांड नेम है वो पूरा है सोलविन कोल्ड एएफ। ये ड्रॉप बच्चों के लिए होती है और ये जो ड्रॉप है वो डिकंजेस्टेंट और एंटी हिस्टामाइनिक ड्रॉप है, यानी बहुत अच्छी दवाई है बच्चों के लिए। सो आइए मैं इसके आगे इसके यूजेस के बारे में बात करेंगे और इसके साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में बात करेंगे, इसके यूसेज, इसकी डोसेज, इसकी प्रिकॉशंस, इसकी कॉन्ट्राइंडिकेशंस। सो आइए आज हम इन सब के बारे में बात करेंगे और इसका कितना प्राइस है और ये किन किन कंडीशंस में बच्चे को हम दे सकते हैं, यानी किन किन परेशानियों में हम बच्चों को दे सकते हैं। ठीक है। सो गाइज़, जो ये दवाई है सोलविन कोल्ड एएफ ड्रॉप, जो ये बच्चों के लिए है, तो ये इप्का फार्मास्यूटिकल कंपनी ने बनाई है। इप्का फार्मास्यूटिकल कंपनी ने, बहुत अच्छा रिज़ल्ट है इसका, बहुत अच्छी दवाई है। और ये जो दवाई है सोलविन कोल्ड एएफ, इसकी दो कंपोजिशन है, यानी इसमें दो दवाई हैं, फिनाइल एफरिन एंड क्लोरफेनिरामीन, फिनाइल एफरिन और क्लोरफेनिरामीन। ठीक है। देखिए आप इसकी शीशी देख सकते हैं, इसमें एक शीशी आती है ये वाली। ठीक है। ये 15 ml की शीशी है, 15 ml में ये शीशी आती है और इसके अंदर एक ड्रॉप भी है, ड्रॉपर है, बॉक्स के अंदर एक ड्रॉपर है जो हम बच्चों को ड्रॉप दे दें। ठीक है ना। एक ड्रॉपर होता है बॉक्स के अंदर, वो आप देख सकते हैं। देखो आपको दिख रहा होगा। ठीक है। तो इसमें ड्रॉपर है, तो बच्चों को हम ड्रॉप से ही देते हैं इस दवाई को। ठीक है। 2 बूंद या 3 बूंद या 4 बूंद, जितनी भी डॉक्टर एडवाइस देता है, जितनी भी डॉक्टर बताते हैं देने के लिए। ठीक है। तो उनके अकॉर्डिंग ही हम इसको देते हैं। ठीक है। सो गाइज़, आइए इसके हम यूजेस के बारे में बात करते हैं कि किन किन कंडीशंस में हम इसको दे सकते हैं। ठीक है। तो गाइज़, ये जो दवाई है, ये अगर बच्चों को नज़ला है, ज़ुकाम है, सर्दी है, खांसी है, जैसे सर्दी में सर्दी शुरू होने से पहले खांसी हो जाती है, ख़राश शुरू होने लगती है, या नज़ला रहता है, ज़ुकाम होता है, या गले में घरघराहट होती है। ठीक है। और नाक बहती है, आँख बहती है। ठीक है। और बहुत जो नाक होती है वो बिल्कुल टाइट जुकाम हो जाता है, बिल्कुल सांस नहीं आ पाता बच्चों को ऐसी हालत में, जुकाम की हालत में। तो ऐसी इन कंडीशन में हम बच्चों को ये दवाई दे सकते हैं, ये ड्रॉप दे सकते हैं। ठीक है। तो ये बहुत ही अच्छी ड्रॉप है, बहुत ही अच्छी दवाई है बच्चों के लिए। अगर बच्चों को नज़ला होता है या ज़ुकाम होता है, सर्दी के साथ ज़ुकाम होता है, टाइट ज़ुकाम होता है, नाक बंद हो जाती है ज़ुकाम के साथ, सांस नहीं आ रहा होता। ठीक है। और उसको खांसी रहती है, गले में ख़राश रहती है। ठीक है। और अगर उसको बेचैनी रहती है, ठीक है, तो ये ड्रॉप हम उसको दे सकते हैं। ठीक है। और ये एंटी एलर्जिक, एंटी हिस्टामिनिक और डिकंजेस्टेंट ड्रॉप है, बहुत अच्छी ड्रॉप है। और इसको लेना कैसे है, सबसे पहले आप डॉक्टर से एडवाइस लें। विदाउट डॉक्टर एडवाइस आप इसको बच्चों को ना दें। ठीक है। देखो, बच्चों का केस है, बच्चों के केस में हम सबसे पहले डॉक्टर के पास ही हमें जाना होता है और हमें सबसे पहले डॉक्टर के पास ही जाना चाहिए बच्चों के केस में। तो हम उनसे पूछें कि इसको कैसे कैसे लेना है, कैसे कैसे इसको देना है। ठीक है। कब देना है, दिन में देना है, रात में देना है, वही एडवाइस अच्छी देंगे। और जो इसका प्राइस है वो है 47 या 50 रुपये के आसपास इसका प्राइस होता है। ठीक है। और गाइज़, बहुत अच्छी दवाई है, ये मैंने बता दिया कि किन किन कंडीशन में आप इसको दे सकते हैं। और इसके कुछ कॉमन साइड इफ़ेक्ट्स हैं, जैसे बच्चों को हल्की हल्की नींद आ सकती है या उल्टी का मन हो सकता है। ठीक है। सो गाइज़, इफ़ यू लाइक दिस वीडियो, प्लीज़ डू सब्सक्राइब फॉर मोर वीडियोज़ एंड टिल देन टेक केयर, बाय बाय, थैंक यू फ्रेंड्स, थैंक यू।